जय श्री राम, जय जय सीताराम। आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। आरती बस सन्मुख भयो, बिलग न मानव तात। आरज सुत पद कमल बिनु, बादि जहाँ लगी तात। सियापति रामचंद्र की जय। हे तात, मैं आर्त होकर ही आपके सम्मुख हुई हूँ, आप बुरा न मानिएगा। आर्यपुत्र के चरण कमलों के बिना जगत में जहाँ तक नाते हैं सभी मेरे लिए व्यर्थ हैं। पितु वैभव विलास मैं ढीठा, नृप मन मुकुट मिलद पद पीठा। सुख निदान यस पृथु गृह मोरे, पिए विहीन मन भावन भोरे। मैंने पिता के ऐश्वर्य की छटा देखी है, जिनके चरण रखने की चौकई से सर्व शिरोमणि राजाओं के मुकुट मिलते हैं, अर्थात बड़े बड़े राजा जिनके चरणों में प्रणाम करते हैं। ऐसे पिता का घर भी, जो सब प्रकार से सुखों का भंडार है, पथ के बिना मेरे मन को भूल कर भी नहीं भाता। ससुर चकवई कौशल राउ, भुवन चारि दस प्रगट प्रभाउ। आगे होहि जहि सुरपति लेई, अरध सिंहासन आसन देई। मेरे ससुर कौशलराज चक्रवर्ती सम्राट हैं, जिनका प्रभाव 14 लोगों में प्रकट है। इंद्र भी आगे होकर जिनका स्वागत करता है और अपने आधे सिंहासन पर बैठने के लिए स्थान देता है। ससुर एतया दृष्ट अवध निवासु, प्रिय परिवार मातु सम सासु। बिनु रघुपति पद पदम परागा, मोहि के सपन्यों सुखद न लागा। ऐसे ससुर, अयोध्या का निवास, प्रिय कुटुंबियों और माता के समान सासुएं, ये कोई भी श्री रघुनाथ जी के चरण कमलों की रज के बिना मुझे स्वप्न में भी सुखदायक नहीं लगते। अगम पंथ बन भूमि पहारा, करी के हर सर सरित अपारा। कोल की रात कुरंग विहंगा, मोहि सब सुखद प्राणपति संगा। दुर्गम रास्ते, जंगली धरती, पहाड़, हाथी, सिंह, अथाह तालाब एवं नदियाँ, कोल, भील, हिरन और पक्षी प्राणपत के साथ रहते, ये सब मुझे सुख देने वाले हैं। सास ससुर मन सन मोर होते, विनय करब परिपाय। मोर सोच जन करो कछु, मैं बन सुखी सुभाव। उमापति महादेव की जय। अतः सास और ससुर के पांव पकड़कर मेरी ओर से विनती कीजिएगा कि वो मेरा कुछ भी सोच न करें। मैं वन में स्वभाव से ही सुखी हूँ। प्राणनाथ प्रिय देवर साथा, वीर धुरीन धरे धनु भाथा। नहीं मग श्रम भ्रम सुख दुख मन मोरे, मोहि लगी सोच करो जनि भोरे। वीरों के अग्रगण तथा धनुष और तरकस धारण किए मेरे प्राणनाथ और प्यारे देवर साथ हैं। इससे मुझे न रास्ते की थकावट है, न भ्रम है और न मेरे मन में कोई दुख ही है। आप मेरे लिए भूल कर भी सोच न करें। सुनि सुमंत्र सिय शीतल बानी, अभयो विकल जनु फनि मन हानि। नयन सूझ नहीं सुनहि न काना, कहीं न सके कछु अधि अकुलाना। सुमंत्र सीता जी की शीतल बाणी सुनकर ऐसे व्याकुल हो गए जैसे सांप मणि को खो जाने पर नेत्रों से कुछ सूझता नहीं, कानों से सुनाई नहीं देता। वे बहुत व्याकुल हो गए।
कुछ कह नहीं सके। राम प्रबोध कीन बहु भांति, तदपि होती नहीं शीतल छाती। जतन अनेक साथ हित कीने, उचित उतर रघुनंदन दीने। रामचंद्र जी ने उनका बहुत प्रकार से समाधान किया तो भी उनकी छाती ठंडी नहीं हुई। साथ चलने के लिए मंत्री ने अनेकों यत्न किए, पर रघुनंदन श्री राम जी उन सब युक्तियों का यथोचित उत्तर देते गए। मेटि जाए नहीं राम रजाई, कठिन करम गति कछु न बसाई। राम लखन सिय पद सिरुनाई, फिरयो बनिक जिमि मूर बगमाई। श्री राम जी की आज्ञा मेटी नहीं जा सकती। कर्म की गति कठिन है, उस पर कुछ भी बस नहीं चलता। श्री राम लक्ष्मण और सीता जी के चरणों में सिर नवाकर सुमंत्र जी इस तरह लौटे जैसे कोई व्यापारी मूलधन गंवा कर लौटे। रथुहा क्यों है राम तन, हेर हेर ही नाय। देख निषाद विषाद बसे, धुन ही सही से पछिताए। सियावर रामचंद्र की जय। सुमंत्र ने रथ को हाँका। घोड़े श्री राम जी की ओर देख देख कर हिनहिनाते हैं। यह देखकर निषाद लोग विषाद के बस होकर सिर धुन धुन कर पछताते हैं। जासु वियोग विकल पशु ऐसे, प्रजा मात पिता जी हैं कैसे। बर बस राम सुमंत्र पठाए, और सुर सर तीर आप तब आए। जिनके वियोग में पशु इस प्रकार व्याकुल हैं, उसके वियोग में प्रजा माता और पिता कैसे जीते होंगे, रहते होंगे। रामचंद्र ने जबरदस्ती सुमंत्र जी को लौटाया। तब आप गंगा जी के तीर पर आए। मागी नाव न केवट आना, कहीं तुम्हार मरम हम जाना। चरण कमल रज कहूँ सब कहीं, मानुष करन मूरी कछुआई। श्री राम ने केवट से नाव मांगी, पर वह लाता नहीं। वह कहने लगा, मैंने तुम्हारा मर्म जान लिया है। तुम्हारे चरण कमलों की धूल के लिए सब लोग कहते हैं कि वह मनुष्य बना देने वाली कोई जड़ी है। छुअत शिला भई नारी सुहाई, पाहन तेन काठ कठिनाई। तरनियो मुनि धरनी होई जाई, बाट पर मोरी नाव उड़ाई। जिसके छूते ही पत्थर शिला सुंदरी स्त्री हो गई। मेरी नाव तो काठ की है, काठ पत्थर से कठोर तो नहीं होता है। मेरी नाव भी मुनि की स्त्री हो जाएगी, और इस प्रकार मेरी नाव उड़ जाएगी। मैं लुट जाऊंगा अथवा रास्ता रुक जाएगा, जिससे आप पार ना हो सकेंगे, और मेरी रोजी मेरी जिंदगी मेरी कमाने की खाने की राह ही मारी जाएगी। यही प्रतिपालव सब परवारू, नहीं जानो कछु और कबारू। जो प्रभु पार अवसि गाचई, मोहि पद पदम उपकारन कहूँ। मैं तो इसी नाव के सारे परिवार का पालन पोषण करता हूँ, दूसरा कोई धंधा नहीं जानता। हे प्रभु, यदि अवश्य ही पार जाना चाहते हैं तो मुझे पहले अपने चरण कमल पखारने के लिए कह दो। पद कमल धोई चढ़ाई, नावन नाथ उतराई। चहु वही राम राउर यानी, दशरथ सपत सब साची। कहूँ वरु तीर मारऊ लखन पे, जब
लगी न पाए पखारही। तब लगी न तुलसीदास नाथ कृपाल पार उतारही। हे नाथ, मैं चरण कमल धोकर आप लोगों को नाव पर चढ़ा लूँगा। मैं आपसे कुछ उतराई नहीं चाहता। हे राम, मुझे आपकी दुहाई और दशरथ जी की सौगंध है, मैं सब सच सच कहता हूँ। लक्ष्मण भले ही मुझे तीर मारे, पर जब तक मैं पैरों को पखार नहीं लूँगा तब तक हे तुलसीदास के नाथ, हे कृपालु, मैं पार नहीं उतारूँगा। बैन प्रेम लपेटे अटपटे, सुन के वट के बैन, बिहस करुणायन, चितहि जानकी लखन तन। केवट के प्रेम में लपेटे हुए अटपटे वचन सुनकर करुणाधाम श्री रामचंद्र जी जानकी जी की ओर और लक्ष्मण जी की ओर देखकर हंसे। कृपा सिंधु बोले मुस्काई, सोई करु जेहि तो नाव न जाई। बेगियान जल पाए पखारो, होत विलम्ब उतारहु पारू। कृपा के समुद्र श्री रामचंद्र जी के वट से मुस्कुरा कर बोले, भाई तू वही कर जिससे तेरी नाव न जाए। जल्दी पानी ला और पैर धो ले, देर हो रही है, पार उतार दे। जासु नाम सुमिरत एक बारा, औ उतरहि नर भव सिंधु अपारा। सोई कृपाल केवटहि निहोरा, जहि जग जुग कहत्यु पगहु ते थोरा। एक बार जिनका नाम स्मरण करते ही मनुष्य अपार भव सागर के पार उतर जाते हैं, और जिन्होंने जगत को 3 पग से भी छोटा कर दिया था, वही कृपालु श्री रामचंद्र जी केवट का निहोरा कर रहे हैं। पद नख निरख देव सर हरसी, सुनि प्रभु बचन मोहि मत बरसी। केवट राम रजाय सुपावा, पानी कठौता भरि लई आवा। प्रभु को इन वचनों को सुनकर गंगा जी की बुद्धि मोह से खींच गई थी कि ये साक्षात भगवान होकर भी पार उतारने के लिए केवट का निहोरा कैसे कर रहे हैं। परंतु अपने आने पर अपनी उत्पत्ति के स्थान पद नखों को देखते ही उन्हें पहचान कर देव नदी गंगा जी हर्षित हो गईं। वह समझ गई कि भगवान नर लीला कर रहे हैं, इससे उनका मोह नष्ट हो गया है और इन चरणों का स्पर्श प्राप्त करके मैं धन्य हो जाऊंगी। यह विचार कर वह हर्षित हो गई। केवट श्री रामचंद्र जी की आज्ञा पाकर कठौते में जल भरकर ले आया। अति आनंद उमग अनुरागा, चरण सरोज पखारन लागा। बरस सुमन सुर सब कल सिहाई, यही सम पुण्य पुंज को नाही। अत्यंत आनंद और प्रेम में उमंग कर वह भगवान के चरण कमल को धोने लगा। सब देवता फूल बरसाकर सिहाने लगे कि इसके समान पुण्य की रास कोई नहीं है। पद पखारी जलपान करे, आप सहित परिवार। पितर पारुप करी प्रभु पुनि, मुदित गयो लई पार। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय सीताराम।